शरीर, आवाज और आंखें, इन 3 मूल तत्वों के कॉम्बिनेशन से हम अलग अलग चीजें, अलग अलग परिस्थितियां, अलग अलग बातें कह पाते हैं। और इनके कॉम्बिनेशंस को कह लीजिए अनंत संभावनाएं इसमें है कि इन अनंत संभावनाओं को हम मिला करके अभिनय कर सकते हैं। इसे हम इस रूप में भी कह सकते हैं कि बॉडी लैंग्वेज यानी शरीर की भाषा, दूसरा आवाज जिसके माध्यम से हम कोई भाषा बोल पाते हैं, और तीसरा आंखों की भाषा। ऐसे ही इन तीनों भाषाओं से हम अभिव्यक्त करते हैं, संप्रेषण करते हैं, लोगों तक के अपनी बात पहुंचाते हैं, कम्युनिकेट करते हैं, और इन तीनों के कॉम्बिनेशन से ही हम अभिनय भी करते हैं। तो अभिनय के लिए इनको हमें साधना आवश्यक है, क्योंकि निजी जिंदगी में हमें जैसा महसूस होता है हम वैसा अभिव्यक्त करते हैं, लेकिन अभिनय में हमें एक दी हुई परिस्थिति में अनुभव करके अभिव्यक्त करना होता है। इसलिए इन तीनों तत्वों को यदि हम साध पाएंगे तब हम अपनी मर्जी मुताबिक जैसा कहानी के हिसाब से हमें कहना है हम आराम से कह पाएंगे।